और चाय शाय पी के हम अब रवाना हो रहे हैं फॉर किला इंशाल्लाह। आंदा मेरी चाल में नाई चिर वाले वेखदाई वे मेरा लौंगा चलिक। ये जी सारे जिस वक्त पेट्रोल डलवाने के लिए इकट्ठे होते हैं किसी पंप पे, तो ये हालत है जो सामने दिख रही है आपको। एक मेला सा लग जाता है छोटा सा।